हाय गाइस, आज हम पढ़ने वाले हैं कंडक्टिव सिस्टम ऑफ द हार्ट। जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि हार्ट की जो मिडल वाली लेयर होती है, मायोकार्डियल लेयर, वो बहुत इंपॉर्टेंट लेयर होती है क्योंकि उसके पास में एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है। प्रॉपर्टी कौन सी वाली होती है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रॉपर्टी होती है। क्यों? क्योंकि हार्ट की जो मिडल लेयर होती है उसके पास में स्पेशल टाइप के मायोकार्डियल फाइबर पाए जाते हैं। और वो मायोकार्डियल फाइबर किसके बने होते हैं? स्पेशल टाइप की कार्डियक सेल से, मायोसाइट सेल, जो कि सिर्फ हार्ट में ही प्रेजेंट होते हैं। और वही जो मायोसाइट सेल होती है वो आगे जाके क्या करती है? कंडक्टिव सिस्टम का फॉर्मेशन करती है। और ये कंडक्टिव सिस्टम क्या करता है? इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट करता है। और इसी की वजह से इसमें कॉन्ट्रेक्टाइल नेचर होता है। और ये कंडक्टिव सिस्टम प्रेजेंट कहाँ होता है? हार्ट की मिडल लेयर में। जब ये कंडक्टिव सिस्टम इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट करता है तो हार्ट की मिडल लेयर भी कॉन्टैक्ट करेगी। जब हार्ट की मिडल लेयर कॉन्टैक्ट करेगी तो हार्ट की जो मिडल लेयर है वो किसका पार्ट है? हार्ट का। तो कंडक्टिव सिस्टम इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट किया तो हार्ट की जो मिडल लेयर है वो कॉन्ट्रैक्ट करेगी। उसके कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा। और पूरा हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड का सर्कुलेशन होगा। तो कंडक्टिव सिस्टम इंपॉर्टेंट क्यों, आपको पता चला? तो अब हम कंडक्टिव सिस्टम के बारे में बात करते हैं। तो ये मेन प्रेजेंट कहाँ होता है? हार्ट की जो मिडल लेयर होती है वहीं पे ये प्रेजेंट होता है। और इसीलिए हार्ट की जो मिडल लेयर होती है वो इतनी इंपॉर्टेंट होती है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं इसके इंट्रोडक्शन से। तो जो ये कंडक्टिव सिस्टम होता है वो स्पेशल टाइप की मसल फाइबर से मिलकर बना होता है, मायोकार्डियल फाइबर, जो खुद किससे बनता है? मायोसाइट से। और इसमें एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है ऑटोरिथमिसिटी। ऑटोरिथमिसिटी यानी बिना किसी रिसेप्टर के, बिना किसी हार्मोन के, बिना किसी स्टिमुलस के खुद के इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट करने की जो एबिलिटी होती है, जो कैपेसिटी होती है, उसी को हम ऑटोरिथमिसिटी बोलते हैं। ऑटोरिथमिसिटी क्या हो गया? बिना किसी स्टिमुलस के खुद के इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट करने की जो कैपेसिटी होती है वो। हार्ट कंटिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल करता है। कंटिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल तो करेगा ही, खुद का पेस मेकर है, खुद का कंडक्टिव सिस्टम है, तो कंटिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल करेगा और कभी भी थकता नहीं है क्योंकि कंटिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल है। और ये कंटिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल है यानी कंटिन्यूस काम करता रहता है कंडक्टिव सिस्टम की वजह से हार्ट। इसलिए हार्ट में कभी कैंसर होने के चांसेस भी नहीं होते। कि हार्ट ऐसा पहला ऑर्गन है जिसके अंदर बहुत कम चांसेस होते हैं, सबसे कम चांसेस होते हैं बॉडी में जिसके अंदर कैंसर हो सकता है। उसके बाद में बात करते हैं हम इसके डेफिनेशन की। तो ये कहते हैं स्पेशल टाइप की सेल होती है। स्पेशल टाइप की कौन सी सेल हो गई? मायोसाइट होती है, जो क्या करती है? इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट करती है और ट्रांसमिट करती है। क्यों? ताकि ये हार्ट को एक रिदम के साथ कॉन्टैक्ट करवा सके और कोऑर्डिनेशन बैठा सके हार्ट के चैम्बर्स के बीच में। हार्ट के चैम्बर में कोऑर्डिनेशन कैसे? कि जब हार्ट के दोनों चैम दोनों एट्रिया, राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल, सॉरी राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया, इधर से राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, तो जब दोनों एट्रिया एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो पी वेव आती है। दोनों वेंट्रिकल एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा? केआरएस कॉम्प्लेक्स आता है। जब दोनों वेंट्रिकल एक साथ रिलैक्स करेंगे तो फिर लास्ट में टी वेव आती है। तो ये क्या करती है? कोऑर्डिनेशन के साथ काम करती है। कोऑर्डिनेशन के साथ काम करेगी तो उसकी वजह से क्या होगा? पूरी बॉडी में एक सही अमाउंट में ब्लड फ्लो हो पाएगा और पूरी जो कार्डियक साइकिल का जो टाइमिंग है, जो इसकी साउंड है, वो सब प्रॉपर आ पाएगी। और एस नोड के कौन कौन से कंपोनेंट हो गए? इसके 4 कंपोनेंट होते हैं। एस नोड होता है, एबी नोड होता है, बंडल ऑफ हिज होता है, पुरकिंजे फाइबर होता है। तो मैं आपको एक बार रफली इसकी पोजीशन यहीं पे बता देती हूँ। तो ये ऊपर वाले कौन से हो गए? एट्रिया हो गए, राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया। ये हो गया राइट वेंट्रिकल और ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। तो यहाँ पे क्या होता है? एस नोड प्रेजेंट होता है और यहाँ क्या होता है? एबी नोड प्रेजेंट होता है। यहाँ पर ये 3 इंटरनोडल फाइबर के थ्रू जुड़ा होता है। अगर हम बुक्स में देखते हैं तो वो इस टाइप से स्ट्रक्चर होती है, बट रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। जो इंटरनोडल फाइबर होते हैं, तो बीच वाला इंटरनोडल फाइबर होता है वो एबी नोड से जुड़ा होता है। जो इंटीरियर वाला होता है वो लेफ्ट एट्रिया से जुड़ा होता है। और जो पोस्टीरियर वाला होता है वो खुद राइट एट्रिया से जुड़ा होता है। उसके बाद में हम बात करते हैं बंडल ऑफ हिज की। तो वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है? तो ये जो दोनों वेंट्रिकल होते हैं, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच का जो ये सेप्टम है, इंट्रा वेंट्रिकल सेप्टम, इसके बीच में प्रेजेंट होता है ये बंडल ऑफ हिज। जो बंडल ऑफ हिज इंट्रा वेंट्रिकल सेप्टम में प्रेजेंट होता है और वो आगे जाकर क्या करता है? 2 ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है। जो राइट साइड की ब्रांच है उसको बोलते हैं राइट बंडल ब्रांच, और जो लेफ्ट साइड की होती है उसको बोलते हैं लेफ्ट बंडल ब्रांच। जो आगे जाकर खुद क्या करती है? कई सारे फाइबर्स में बट जाती है और उसी को हम क्या बोलते हैं? पुरकिंजे फाइबर। ओके, तो आपकी इस पोजीशन पता चली। तो जो ये ऐसे नोड होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट हो गया?
यहाँ पर क्या होता है, सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा होती है। सुपीरियर वेना कावा और इधर से इन्फीरियर वेना कावा, इन दोनों की ओपनिंग होती है। और आपको मैंने कल आपको इससे पहले वाले लेक्चर में बताया था कि सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा की जो ओपनिंग होती है कौन से वॉल्व के थ्रू होती है, वो होती है यूस्टेचियन वॉल्व के थ्रू। किसके थ्रू? वो होती है यूस्टेचियन वॉल्व के थ्रू यहाँ पे ओपनिंग होती है। तो वहीं पर ऐसे नोड प्रेजेंट होता है। उसके बाद में एवी नोड की बात की जाए तो जो एवी नोड होता है वो कहाँ पे, ये राइट एट्रिया है। राइट एट्रिया की इन्फीरियर बॉर्डर यानी नीचे वाली जो ये बॉर्डर होती है, इन्फीरियर बॉर्डर, और जो दोनों एट्रिया को अलग करती है एट्रियल सेप्टम, और कौन सा, इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ राइट एट्रिया, एट्रियल सेप्टम, और यहाँ पर ये क्या होता है, कोरोनरी साइनस। कोरोनरी साइनस क्या होती है, लार्जेस्ट वेन होती है हार्ट की, जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है जो हार्ट का, उसको राइट एट्रिया में डालती है। तो यहाँ पे कोरोनरी साइनस होती है जो कि कौन सी वॉल्व के थ्रू, थेबेसियन वॉल्व के थ्रू यहाँ खुलती है। तो इन तीनों के बीच में प्रेजेंट होता है यहाँ पे एवी नोड। उसके बाद में हम बात करते हैं बंडल ऑफ फिज की, जो कि कहाँ पे, अभी बताया दोनों वेंट्रिकल के बीच में जो ये इंट्रावेंट्रिकल सेप्टम है वहाँ पर प्रेजेंट होता है क्या, एवी बंडल। और जो आगे जाके क्या करता है, लेफ्ट और राइट बंडल ब्रांच में डिवाइड हो जाता है। तो इसकी पोजीशन कहाँ हो गई, दोनों वेंट्रिकल के बीच में। वैसे पुरकिंजे फाइबर अब आप तो डायग्राम से बता सकते हो इसको, तो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, दोनों वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट हो गया। तो आपको रफली इसकी पोजीशन थोड़ी पता चली। ओके, हम तो अब इस डायग्राम की बात करते हैं। तो ये ऊपर वाला पोर्शन, ऊपर वाला जो पॉइंट है वो कौन सा हो गया, एसए नोड, साइनोएट्रियल नोड। नीचे वाला कौन सा हो गया, एवी नोड। और जो ये छोटी सी स्ट्रक्चर है दोनों मिली हुई है वो कौन सी होगी, बंडल ऑफ हिज या फिर एवी बंडल। बंडल ऑफ हिज या फिर एवी बंडल, जो कि क्या कर रही है, आगे जाके राइट और लेफ्ट ब्रांच में डिवाइड हो रही है। जो राइट साइड ब्रांच जा रही है उसको क्या बोलते हैं, राइट बंडल ब्रांच, और जो लेफ्ट साइड ब्रांच जा रही है उसको क्या बोलते हैं, लेफ्ट बंडल ब्रांच। और जो खुद आगे जाके किस में डिवाइड हो रही है, बहुत सारे फाइबर्स में, उसको हम क्या बोलते हैं, पुरकिंजे फाइबर्स। अब आप यहाँ पे देख सकते हो जो ऐसे नोड होता है वो एवी नोड से जुड़ा हुआ है। तो ये मिडल वाला होता है, ये उसी से जुड़ा हुआ होता है, जिसका ये एंटीरियर वाला इंटरनोडल है। और जो ये पोस्टीरियर वाला इंटरनोडल फाइबर है, ये एट्रिया, जो एंटीरियर इंटरनोडल फाइबर है वो लेफ्ट एट्रिया को, और जो पोस्टीरियर इंटरनोडल फाइबर है वो राइट एट्रिया को नर्व, जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है वो आगे इनको ट्रांसमिट करता है। और उसी की वजह से क्या होता है, दोनों एट्रिया, लेफ्ट एट्रिया और राइट एट्रिया दोनों एक साथ में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और उसी की वजह से इस ईजी में पी वेव आती है। ओके, उसके बाद में हम इसकी बात करते हैं एसए नोड की। तो एसए नोड क्या होता है, प्राइमरी पेसमेकर ऑफ हार्ट होता है। प्राइमरी पेसमेकर ऑफ हार्ट मतलब खुद की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को शो करता है, खुद के इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को खुद जनरेट करता है। और कौन सी रेट से, 60 to 100 बीट पर मिनट से। ये इसकी रेट होती है कि 1 मिनट में ये 60 to 100 टाइम्स बीट कर जाता है। और कंडक्शन वेलोसिटी कितनी है इसकी, एक सेकेंड में ये 0.05 मीटर ही ट्रेवल कर पाता है। मतलब एक सेकेंड में इतना कम, 0.05 मीटर। तो इसी की वजह से इसको हम स्लो एक्शन पोटेंशियल भी बोलते हैं, स्लो एक्शन पोटेंशियल, यानी सबसे स्लोएस्ट एक्शन पोटेंशियल कंडक्टिव सिस्टम में किसकी होती है, वो एसए नोड की ही होती है। और ये प्राइमरी पेसमेकर होगी, इसकी रेट कितनी होगी, 60 to 100 बीट पर मिनट। और ये इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, 0.05 मीटर पर सेकेंड। और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया इसी में पाए जाते हैं, हार्ट के रिलेटेड में, क्योंकि पूरी बॉडी में सबसे ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पाए जाते हैं, स्पर्म में। लेकिन अगर हार्ट की बात करें तो हार्ट में सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं, हार्ट की जो मिडल वाली लेयर होती है। और मिडल वाली लेयर में भी क्यों, क्योंकि हार्ट की जो मिडल लेयर होती है उसी में कंडक्टिव सिस्टम होता है, और ऐसा नोड होता है वही कंडक्टिव सिस्टम को स्टार्ट करता है, क्योंकि यही तो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को स्टार्ट कर रहा है। तो सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया भी कहाँ होते हैं, ऐसे नोड में होते हैं। और उसकी सिचुएशन कहाँ होती है, राइट एट्रियम में होती है, जहाँ पर सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा की ओपनिंग हो रही है। और ओपनिंग किसके थ्रू हो रही है, यूस्टेचियन वॉल्व के थ्रू। ओके, और इस चीज़ में अभी बताया दो, ये राइट एट्रियम के पास में है, जहाँ पे सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा की ओपनिंग हो रही है। और ये क्या करते हैं, इसके 3 इंटरनोडल फाइबर होते हैं, जो कि लेफ्ट एट्रिया को, राइट एट्रिया को और एवी नोड को, तीनों के इलेक्ट्रिकल इम्पल्स भेजते हैं। उसी की वजह से क्या होता है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट की वजह से क्या होता है, पी वेव आती है। और आगे आप देखोगे कार्डियक साइकिल में आपको पता चलेगा जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है वो कितने टाइम का होता है, उसका ड्यूरेशन होता है 0.1 सेकेंड के लिए। ओके,
उसके बाद में हम बात करते हैं एवी नोड की। तो जो एवी नोड होता है उसको सेकेंडरी पेसमेकर भी बोलते हैं। सेकेंडरी पेसमेकर क्यों बोलते हैं कि जब किसी सिचुएशन, कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए जिसमें ऐसे नोड काम नहीं कर पाए, तो उस टाइम पे जो एवी नोड होता है वो पेसमेकर की तरह काम करने लग जाता है। और कितनी बीट के साथ में ये बीट करता है, तो ये 40 to 60 बीट पर मिनट का बीट, इस रेट से ये काम करता है। और इसकी वेलोसिटी कितनी हो, 0.2 to 0.5 मीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में 0.2 से 0.5 मीटर में ही ये अपनी इम्पल्स है उनको आगे ट्रांसमिट करता है। ये गेट कीपर ऑफ द हार्ट भी इसको बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, ऐसे नोड से एवी नोड तक जो आने वाली इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, ऐसे नोड से एवी नोड के पास में आ गई, अभी ये खुद के पास में 0.1 सेकेंड के लिए खुद के पास इन एक्टिविटी को होल्ड करके रख सकता है, इसीलिए इसको गेट कीपर ऑफ द हार्ट भी बोलते हैं। और पेस सेटर इसको क्यों बोला है, क्योंकि सेकेंडरी पेस मेकर है, इसलिए इसको पेस सेटर बोलते हैं। और इम्पल्स ट्रेवल करते हैं ऐसे नोड से एवी नोड में, किसके थ्रू, जो मिडल वाला इंटरनोडल फाइबर होता है। 3 इंटरनोडल फाइबर आता है, एंटीरियर, मीडियल और ये पोस्टीरियर। एंटीरियर वाला किसको कर रहा है, लेफ्ट एट्रिया को। पोस्टीरियर वाला किसको कर रहा है, राइट एट्रिया को। तो मिडल वाला किसको कर रहा है, एवी नोड को। तो ये मिडल वाला जो इंटरनोडल फाइबर है उसके थ्रू ही इसमें नर्व इम्पल्स ट्रांसमिट करते हैं। तो इसकी सिचुएशन कहाँ होती है, इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ राइट एट्रियम। इन्फीरियर यानी जो ये राइट एट्रिया होता है, राइट एट्रिया की जो इन्फीरियर बॉर्डर होती है, नीचे वाली बॉर्डर होती है, और एट्रियल सेप्टम यानी दोनों एट्रिया को जो अलग करती है वो वाला सेप्टम वहाँ पर। और जहाँ पे कोरोनरी साइनस की ओपनिंग होती है, कोरोनरी साइनस की ओपनिंग कहाँ होती है, यहाँ पर, किसके थ्रू, थेबेसियन वॉल के थ्रू। तो इनके बीच में क्या प्रेजेंट होता है, इन्हीं के बीच में एवी नोड प्रेजेंट होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। और ईसीजी में क्या बताता है, ये बताता है पीआर इंटरवल को। ईसीजी में ये पी वेव, ये क्यूआरएस, टी वेव। तो पी वेव तो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन को बताता है, जो कि ऐसे नोड की वजह से आती है, क्योंकि वो दोनों एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करवाती है। उसके बाद में आ जाता है ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, जो किसकी वजह से आता है, वो आता है वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। और ये टी वेव क्यों आती है, टी वेव आती है वेंट्रिकल रिलैक्स होता है तब आती है। और जो ये पीआर इंटरवल है, ये पीआर इंटरवल है, ये किसकी वजह से आता है, ये आता है एवी नोड की वजह से। और अभी आपको आगे पता चलेगा कि क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होता है वो किसकी वजह से होता है, वो होता है बंडल ऑफ हीट या फिर एवी बंडल की वजह से। और ये टी वेव क्यों आती है, टी वेव आता है पुरकिंजे फाइबर की वजह से। ओके, एवी नोड की वजह से क्या था, पीआर इंटरवल। और जंक्शनल रिदम, जंक्शनल रिदम अभी आपको बताया सेकेंडरी पेसमेकर कब बोलते हैं पेस एवी नोड को, जब ऐसे नोड काम नहीं कर पाता और ऐसे नोड की जगह एवी नोड पेसमेकर की तरह काम करता है, तो उस कंडीशन में इसे हम जंक्शनल रिदम भी बोलते हैं। जंक्शनल रिदम यानी पेसमेक ऐसे नोड की जगह एवी नोड काम करने लग जाए एज अ पेसमेकर। और फिर उसके बाद हम बात करते हैं बंडल ऑफ हीट की। तो ये कहाँ प्रेजेंट होता है, दोनों वेंट्रिकल के बीच का जो सेप्टम है, जो दोनों वेंट्रिकल को अलग करता है, उसके बीच में प्रेजेंट होता है। और किस रेट से बीट करता है, 30 to 40 बीट पर मिनट। और इसकी वेलोसिटी कितनी होती है, एक सेकेंड में 1 मीटर, यानी इसका एक्शन पोटेंशियल है वो हाई है देन द एवी नोड और द एसए नोड। बंडल ऑफ हीट की, जो कि लेफ्ट और राइट ब्रांचेस में आगे जाके डिवाइड हो जाती है, राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच। और ईसीजी में ये क्या करती है, क्यूआरएक्स कॉम्प्लेक्स को दर्शाती है। क्यूआरएक्स कॉम्प्लेक्स को दर्शा रही है, मतलब ये वेंट्रिकल सिस्टोल या फिर वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और पुरकिंजे फाइबर, जो कि दोनों वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट होता है, और कितनी रेट से, 20 to 30 बीट पर मिनट की रेट से ये बीट करवाता है हार्ट को। और इसकी वेलोसिटी कितनी होती है, एक सेकेंड में 4 मीटर, यानी हाईएस्ट एक्शन पोटेंशियल किसका होता है, कंडक्टिव सिस्टम में, वो होता है पुरकिंजे फाइबर्स का। और ये ईसीजी में कौन सी वेव, टी वेव को दर्शाता है। अब हम इसका एक बार रिव्यू कर लेते हैं पूरे का। तो जो ऐसे नोड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं पेसमेकर। एवी नोड को हमने 3 नाम दिए थे, कौन कौन से, सेकेंडरी पेसमेकर, पेस सेटर, और क्या बोला था, गेट कीपर ऑफ द हार्ट। गेट कीपर ऑफ द हार्ट क्यों बोला था, क्योंकि ये 0.1 सेकेंड के लिए इम्पल्स को होल्ड कर सकता है। और बंडल ऑफ हीट को कोई दूसरा नाम नहीं है, पुरकिंजे फाइबर्स को कोई दूसरा नाम नहीं है। उसके बाद में सिचुएशन, ऐसे नोड कहाँ प्रेजेंट होता है, राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम में कहाँ, जहाँ पर सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा की ओपनिंग है। वैसे ही एवी बंडल की बात करें तो एवी बंडल कहाँ होता है, ये भी राइट एट्रियम में होता है, लेकिन राइट एट्रियम में कहाँ, राइट एट्रियम की जो इन्फीरियर बॉर्डर यानी नीचे वाली जो बॉर्डर होती है, वहाँ पे
दोनों एट्रिया को जो अलग करने वाला सेप्टम होता है, एट्रियल सेप्टम, उसके पास में, और जहाँ पे कोरोनरी साइनस की ओपनिंग होती है वहाँ पर एवी नोड की पोजीशन होती है। उसके बाद में बंडल ऑफ हिच की, ये होता है दोनों वेंट्रिकल के बीच का जो सेप्टम होता है, दोनों वेंट्रिकल को अलग करने वाला जो सेप्टम होता है, वेंट्रिकल सेप्टम, वहाँ पर प्रेजेंट होता है बंडल ऑफ हिच। पुर्किंजे फाइबर्स, वो आपको पोजीशन से पता चल रहा था। पुर्किंजे फाइबर्स कहाँ पे प्रेजेंट है, ये दोनों वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट है। तो ये पुर्किंजे फाइबर कहाँ प्रेजेंट होता है, पुर्किंजे फाइबर प्रेजेंट होता है वेंट्रिकल्स में। अब रेट देख लेते हैं। तो ऐसे नोट की रेट कितनी है, सॉरी, इसकी रेट है 60 to 100 बीट पर मिनट। सबसे ज़्यादा रेट ऐसे नोट की होती है। एवी नोट की कितनी होती है, 40 to 60। अब आप इसमें 10-10 कम करते जाओ। बंडल ऑफ हिच की कितनी होगी, 30 to 40। पुर्किंजे फाइबर्स की कितनी होगी, 20 to 30। वैसे कंडक्टिव वेलोसिटी सबसे ज़्यादा किसकी थी, पुर्किंजे फाइबर की कितनी, 1 सेकेंड में 4 मीटर। उससे कम किसकी है, बंडल ऑफ हिच की कितनी, 1 सेकेंड में 1 मीटर। एवी नोट की कितनी है, 0.2 से 0.5 मीटर। और ऐसे नोट की सबसे कम कितनी, 0.05 मीटर। अब ईसीजी में कौन सी वेव को दर्शा रहा है, तो ऐसे नोट किसको दिखाता है, ये दिखाता है पी वेव को। बंडल ऑफ हिच किसको दिखाता है, क्यूआरएक्स कॉम्प्लेक्स को, जो क्या करता है, वेंट्रिकल को सिस्टोल करवाता है। पुर्किंजे फाइबर क्या कराता है, टी वेव को, जो क्या दिखाता है, वेंट्रिकल के डायस्टोल को। और एवी नोट किसको दिखाता है, ये दिखाता है पीआर इंटरवल को। ओके, तो ये हमारी ये कंडक्टिव सिस्टम पूरा हुआ। अब हम बात करते हैं हार्ट साउंड की। तो हार्ट में टोटल 4 हार्ट साउंड होती है, S1, S2, H3 एंड S4। S1 और S2 जो हार्ट साउंड होती है, इसको हम स्फिग्नोमेनोमीटर होता है उससे मेजर कर सकते हैं। लेकिन अगर स्फिग्नोमेनोमीटर से S3 और S4 साउंड भी आने लगे तो फिर ये एक पैथोलॉजिकल कंडीशन हो जाती है, क्योंकि स्फिग्नोमेनोमीटर से केवल आप S1 और S2 हार्ट साउंड ही सुन सकते हो, S3 और S4 साउंड आप इसे नहीं सुन सकते हो। तो आप S3 और S4 हार्ट साउंड किसे सुन सकते हो, S3 और S4 साउंड के लिए आपके पास होता है फोनोकार्डियोग्राम। ओके, तो हार्ट साउंड को समझने के लिए पहले आप ये ओवरव्यू एक बार देख लो, उससे आपको आसानी से पूरा समझ में आ जाएगा। दिस वन इज द हार्ट, ये राइट एट्री हो गया, ये लेफ्ट एट्री हो गया, राइट वेंट्रिकल, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल। आप फर्स्ट हार्ट साउंड जो S1 साउंड है उसके लिए आप ये मान के चलो कि दोनों वेंट्रिकल्स फुल हैं, दोनों वेंट्रिकल्स फुल हो रहे हैं, और एवी बन जो यहाँ पे वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व होता है, वो ओपन है। उसके थ्रू क्या कर रहा है, एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आया जा रहा है, कंटिन्यू ब्लड आ रहा है, और वेंट्रिकल्स फुल हो रहे हैं। और उस टाइम पे क्या हो रहा है, जो यहाँ पे ये पल्मोनरी आर्टरी और जो आयोटा होता है उसके जो ये वॉल्व है ये बंद है, ये बंद है। यहाँ पर सिर्फ ये वॉल्व ओपन है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, वेंट्रिकल फुल हो रहे हैं, वेंट्रिकल फुल हो रहे हैं। उसके बाद में क्या होता है, जैसे वेंट्रिकल पूरी तरह फुल हो जाते हैं तो हल्का सा प्रेशर लगता है, और उसकी वजह से क्या होता है, जो ये एवी वॉल्व होते हैं, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, ये दोनों झटके के साथ बंद होते हैं। और जब ये झटके के साथ बंद होते हैं तब S1 हार्ट साउंड आती है, जिससे कि हम लव साउंड बोलते हैं। और आपको इसमें एक चीज़ मैं अभी से बता देती हूँ कि ये S1, S2, S3, S4 जितनी भी हार्ट साउंड है उन सब में लो पिच की हार्ट साउंड आती है, सिवाय S2 के। S2 ही एकलौती ऐसी हार्ट साउंड है जिसमें हाई पिच होती है, बाकी सब में लो पिच होती है। ओके, उसके बाद में तो आपको पता चला S1 हार्ट साउंड क्यों आई है, क्योंकि वेंट्रिकल्स फुल हो चुके हैं। वेंट्रिकल्स फुल होने की वजह से इसमें थोड़ा प्रेशर जनरेट हुआ, क्योंकि इतना सारा वॉल्यूम हो चुका है, इतना सारा ब्लड आ चुका है, तो जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ाए वैसे प्रेशर भी बढ़ाए। और उसी प्रेशर की वजह से जो ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व थे वो दोनों झटके के साथ बंद हुए, और उसकी वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड आई है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब भी कोई वॉल्व ओपन होता है तो हार्ट साउंड नहीं आती है, जब वॉल्व बंद होते हैं तभी हार्ट साउंड आती है। तो उसके बाद में सेकंड सिचुएशन क्या हुई, अब ये वेंट्रिकल्स फुल हो गए तो उसके बाद में क्या हुआ, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुए, और यहाँ पे ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ब्लड कहाँ गया, हार्ट में गया,